हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। आप सभी को मेरी यूट्यूब चैनल मेरे रियल लाइफ में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड, ये जो मेरे घर की पास में ही ये मैंने कुछ फ्लावर के प्लांट लगाए हैं और इसमें बहुत ही अच्छे फ्लावर आए हैं। तो इसमें 3 कलर के फ्लावर आए हैं। एक है वो पिंक कलर का, और दूसरा येलो कलर का, और तीसरा व्हाइट कलर का। तो ये है अनार का पौधा। और यहाँ यहाँ से थोड़े दूर है, ये है जो प्लांट शो पीस आता है उसका प्लांट है। और ये है करेन का पौधा भी हमने लगाया है। और यहाँ एक नीम का पेड़ लगाया है, और जामफल का पेड़ लगाया है, और और लेमन का पेड़ लगाया है, और बोगनवेल लगाई है। तो यहाँ है तरबूज का बेल। तो इसमें ये तरबूज आया है, तो इतना हुआ है और अब कितना बड़ा होगा। तो फ्रेंड, ये हमने जब गर्मी के मौसम में हम घर पर लेमन वाटर लाए थे, तब उसका बीज हमने डाला था। तो ये अब जाके बड़ा हुआ है। और यहाँ है हमारा छोटा बेबी खा रहा है। तो हमारे घर के एनिमल्स के छोटे जो कटड़ी है वो है, और बड़े वाले कटड़ी घर पर आकर उसको अपनी जगह पे बांध दिया है। और ये छोटे वाली है वो बाहर घूम रही है और खाना खा रही है। तो इसमें से 2 कटड़ी है वो कहीं दूर चली गई थी। तो हम लोगों ने उसको ढूंढने में बहुत ही ढूंढा, लेकिन वो काफ़ी देर के बाद मिली है। और ये दोनों एक साथ ही, हम बहुत ही छोटी थी तब लाए थे, तो उसको हमने बोतल से दूध पिलाकर बड़ा किया है और इतना बड़ा हुआ है। तो फ्रेंड, आप लोग मेरे वीडियो में नए हैं तो आप लोग मेरी चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। तो फ्रेंड, आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोगों को किस टॉपिक पे वीडियो देखना है, उस टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊंगी। तो फ्रेंड, ये ही रात का समय, तो हम लोगों ने घर पर गेहूं की सेवइयाँ बनाई थी। तो हम लोग गेहूं की सेवइयाँ में दूध नहीं डालते, घी और शक्कर और पानी में ही बनाते हैं। तो रात के करीब 11 बजे हैं। तो बच्चे लोग भूखे हुए थे, तो रात को ही ये सेवइयाँ बनाई। और रात को 11 बजे है और बाहर बारिश थी, तो सब लोग हम बारिश की वजह से जाग रहे थे। तो सबको भूख लगी थी, तो हम लोगों ने थोड़ा सा नाश्ता बनाया। तो सेवइयाँ बनाई, और यहाँ कुकर पे बन रही है पॉपकॉर्न। तो वो पॉपकॉर्न मेरे बड़े वाला बेटे ने लगाई थी। तो वहाँ मुझे बुला रहा था कि मम्मी, मैंने इसमें इतना पॉपकॉर्न का जो बीज है वो डाला है। और यहाँ हम लोगों की सोने की खटिया है वो बिछा रहे हैं। और ये है मेरा अंदर का रूम। तो आप लोग देख रहे हैं 11 बजे है रात का। तो घर पर जब रात पे बारिश थी, तो हम लोगों ने जो हमारे कपड़े थे वो मैंने घर की रूम की अंदर रस्सी लगवा के मैंने वहाँ कपड़े डाले थे। तो वो भी मैंने आप लोगों को बताया। और जब भी बारिश का मौसम आता है तब भी हमारा घर है वो तो भी घाट बन जाता है, और इधर उधर सारे कपड़े फैले ही रहते हैं। तो इस वजह से हम लोगों को बहुत ही अजीब सा लगता है। तो फ्रेंड, यहाँ मेरे बेटे का स्कूल का ड्रेस है, और हम सब लोगों का जो रेगुलर कपड़े पहनते थे वो भी था। तो फ्रेंड, यहाँ पॉपकॉर्न बन रहा है और उसका आवाज़ है बहुत ही अच्छी तरह से आ रहा है। तो आप लोग उसका आवाज़ भी सुनिए।
तो फ्रेंड, कुकर के अंदर जो पॉपकॉर्न की आवाज़ आ रही थी वो कितनी अच्छी तरह से आ रही थी। तो हम लोगों को लगता था कि अंदर को पॉपकॉर्न बन रहा है। और हमारा पॉपकॉर्न है वो बनकर रेडी हो गया है। और अब मैं इसको बाहर एक परात में निकाल लूँगी। और निकाल के जो ये कुकर है वो कुकर को मैं पानी वाला गीला कर लूँगी, क्योंकि किसी को जो गर्म है वो किसी को लगना चाहे, इस वजह से मैं हमेशा कुकर गीला ही कर लेती हूँ। तो फ्रेंड, मैं मेरा वीडियो यहाँ एंड करती हूँ। और आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। तो बाय, आवजो, टाटा, सी यू।